दोस्तों नमस्कार, वेलकम टू हैप्पी पेट चैनल वंस अगेन। दोस्तों बहुत सारा टॉपिक्स लेके हम लोग इस चैनल में बातचीत करते हैं। आज वैसे ही एक नया सिम्टम्स जो हम लोगों के यहाँ पे उतना प्रिलिवेंट है नहीं, उतना होता नहीं है, लेकिन कभी कभी आपका पेट का शरीर में उसका इन्फेक्शंस और उसका वायरल एक्टिविटी हो सकता है और इंडिया में ये किसी किसी एरियाज में होता है। तो आज मैं वो लेके आपके साथ बात करना चाहता हूं। दोस्तों मैं आज डिस्कस कर रहा हूं आपके साथ कैनल कफ का सिम्टम्स, ट्रीटमेंट एंड प्रिवेंशन लेके। दोस्तों कैनल कफ को केसी कहा जाता है। केसी के लिए या कैनल कफ के लिए एक वैक्सीन भी आता है जो केसी के नाम से है। तो ये कैनल कफ ज्यादा होता नहीं है और अगर होता भी है तो यंग पपीज को ज्यादा इफेक्ट करता है rather than एडल्ट डॉग्स या जीराइटिक डॉग्स या सीनियर डॉग्स को इफेक्ट ज्यादा करता है। दोस्तों ये कैनल कफ है क्या, ये पहले आपको समझना पड़ेगा। कैनल कफ का जो इन्फेक्शंस होता है वो डुअल होता है। एक तरफ वो बैक्टीरियल इफेक्ट है और दूसरा वायरल इफेक्ट है। मतलब इस दो बैक्टीरिया एंड वायरस मिला जुला के ये कैनल कफ हम लोगों का पेट का शरीर में प्रवेश करता है। कैनल कफ में क्या होता है, ज्यादातर ड्राई कफ या हेकिंग होता है, उसका एनोरेक्सिया हो जाता है, फीवर आता है और मुंह से नाक से डिस्चार्ज होने लगता है। इस दौरान वो खाना पीना बंद कर देता है और सबसे ज्यादा सिम्टम्स जिससे आपको पता चलेगा कि उसको कैनल कफ हुआ है कि कंटिन्यूअसली उसका कफ होने लगेगा, उसका खांसी होने लगेगा और वो खांसी थोड़ा ड्राई जैसा खांसी हम लोगों का ह्यूमन का शरीर में होता है वैसा होने लगेगा और ये बहुत अनकंफर्टेबल सिचुएशन है आपका मेरा पेट के लिए। तो ये कैनल कफ कैसे होता है मैं आपको बताता हूं। ये वायरल या बैक्टीरियल जो इन्फेक्शंस हैं ये ज्यादातर एयरबॉर्न होता है। मतलब अगर कोई डॉग या कोई पेट कैनल कफ का कैरियर है और उसको कैनल कफ नहीं है तो उससे फैल सकता है ये बीमारी। कैसे फैलेगा, वो अगर चिल्लाता है, वो अगर कोई खाने का जगह में वो खाना खा रहा है, उसके साथ वो जो कंटेनर है वो कंटेनर को दूसरा किसी पेट के साथ अगर आप शेयर करते हो सेम कंटेनर विदाउट वॉशिंग इट, या मान के चलिए ये कोई भी कैनल कफ कैरियर वाला पेट रास्ते में घूम रहा है और उसका जो शेडिंग हो रहा है, उसका जो बाल झड़ रहा है, वो बाल का अगर कांटेक्ट आपका जो हेल्दी डॉग है उसका शरीर के साथ आ जाएगा तब जाके कैनल कफ हो सकता है। तो दिस इज हाईली इन्फेक्शियस डिजीज ऑफ इट्स काइंड, सो वी हैव टू टेक इट वेरी सीरियसली। लेकिन दिस इज नॉट अ डेडली वायरस, दिस इज नॉट अ डेडली बैक्टीरिया जिसके क्या होगा कि इसका मोर्टेलिटी रेट आ जाता है। मतलब अगर कैनल कफ होता है तो वो डॉग मर जाएगा ऐसा टाइप का नहीं है, लेकिन बहुत अनकंफर्टेबल सिचुएशन होता है वो डॉग के लिए भी और एज ए पेट ओनर, एज अ फैमिली मेंबर हम लोगों को भी अच्छा नहीं लगता है। तो प्रिवेंट करना जरूरी होता है और ये प्रिवेंशन का फर्स्ट स्टेप जो है वैक्सीनेशन है। हम लोग ज्यादातर जो वैक्सीनेशन प्रोटोकॉल यूज करते हैं पेट के लिए इंडिया में वो ज्यादातर 3 या 4 में सीमित है। जैसे डिस्टेम्पर हो गया, दूसरा आपका कोरोना वायरस का हो गया, तीसरा आ गया आपका रेबीज। लेकिन ये कैनल कफ का जो बैक्टीरिया है दैट इज बोरोडेटुला, ये बोरोडेटुला बैक्टीरिया को रोकने के लिए एक वैक्सीन है इंडिया में अवेलेबल जिसको केसी वैक्सीन बोलते हैं। और ये वैक्सीन देने का जो उपाय है वो दूसरा है। ज्यादातर क्या होता है, हम लोग इंजेक्शन से वैक्सीन को शरीर में प्रवेश कराते हैं। कोई भी अगर वैक्सीन हम लोग यूज कर रहे हैं हम लोग का पेट के लिए, लेकिन कैनल कफ का जो वैक्सीन है वो वैक्सीन का देने का तरीका दूसरा है। उसका एक नोजल रहता है, वो नोजल को पिंच करके पेट का नोज के अंदर से उसको दिया जाता है, जो उसका एयरवे, उसका जो एयर पाइप है वहां जाके बैठ जाता है एंड दे वर्क एज अ एंटीडोट और प्रिवेंट करता है कैनल कफ।
तो दोस्तों मैं आपको पहले ही बताऊंगा कि कैनल कफ रोकने के लिए सबसे अच्छा उपाय यही है कि आप आपका पेट को ईयरली बेसिस में कैनल कफ या बोरोडेटुला वायरल का जो वैक्सीन है वो दीजिए। वो देने से इसको आप करीब 90% तक रोक सकते हैं। अगर मान के चलिए कि ये वैक्सीन हम लोग दिए नहीं है और मेरा पेट जो है उसको कैनल कफ हो गया है, तो क्या करना है? तो इसके लिए डुअल मेजर्स हैं। एक तो है एक एंटीबायोटिक्स यूज करना पड़ेगा, दूसरा है कि उसका टेस्ट करा के कैनल कफ अगर बोथ वे सस्पेक्टेड है, मतलब कैनल कफ के साथ अगर डिस्टेम्पर का भी कोई लक्षण दिखाई देता है, वो ट्रीट करने के लिए हम लोग को डुअल मेडिकेशंस का जरूरत पड़ता है। ये डुअल मेडिकेशंस देने के लिए आपको पहले समझना पड़ेगा कि उसके ऊपर क्या क्या हो सकता है, ये कहाँ इफेक्ट करता है। ये ज्यादातर अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस हैं और डिस्टेम्पर भी अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस हैं। तो दोनों को मिलाने से नहीं चलेगा, लेकिन आपको क्लोज ऑब्जर्वेशंस में रखना पड़ेगा। एंड प्राइमरीली you have to use clavum, augmentin 2 और moxicabs types of antibiotics जो हम लोग का नॉर्मल कंजेशन या ब्रोंकाइटिस के लिए जिस तरह का मेडिकेशन यूज किया जाता है, that same medication has to be used for kennel cough. Apart from that, you have to give them a kind of supplements. इन supplements के हिसाब से क्या है कि विटामिन देना पड़ेगा, कुछ एंटीबैक्टीरियल जो दवाई होता है उसको देना पड़ेगा, जैसे हिमालय का इम्यूनॉल बोल के एक दवाई है वो देना पड़ेगा। ये एक सपोर्टिव मेडिसिन है एंड आहिस्ता आहिस्ता ये डोजेस के हिसाब से अगर आप ट्रीटमेंट करोगे तो 3 to 4 वीक्स के अंदर ये कैनल कफ का जो सिम्टम्स है आपका पेट का शरीर से चला जाएगा। लेकिन दोस्तों ये क्या होता है कि कभी कभी ये शरीर से चले जाने के बाद भी योर डॉग कैन बी अ कैरियर ऑफ दिट वायरस जब तक आप उनको वैक्सीनेशंस नहीं करते हो। तो ये कैरियर होना कोई आपका डॉग का गलती नहीं है, लेकिन इसको प्रिवेंट करना आपके हाथ में है। तो इसी के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आपका डॉग को जरूर केसी वैक्सीन का शॉट दीजिए और उसका हेल्थ चेकअप के साथ एक चीज याद रखिएगा कि अगर उसका एयरवे, उसका जो पैसेज है वहां पे कोई कंजेशन दिखाई दे, उसका डिस्चार्ज आ रहा है, फीवर आ रहा है और उसके साथ कंटिन्यूअसली उसका कफ रह रहा है या खांसी हो रहा है, तो दैट इज अ सिम्टम्स ऑफ कैनल कफ। आप इमीडिएटली आपका वेटरनरी जो डॉक्टर है उनके साथ संपर्क कीजिए और इसका ट्रीटमेंट चालू कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस चैनल। नमस्कार।